केंद्र सरकार वालों लियाए गए ऑर्डिनेंसा खिलाफ अते किसानां दे हक विच पंजाबी कलाकारां द्वारा शुरू किते रोस प्रदर्शन दे चलदिआं जिला गुरदासपुर दे शहर बटाला च रोस मुजाहरे जारी ने, जिथे कई पंजाबी कलाकार पहुंचे। गायक रणजीत बावा, हरभजन मान, रविंदर गरेवाल, तरसेम जसर, दीप सिद्धू, कुलविंदर बिल्ला, रवनीत सिंह, हरजीत हरमन, गुरी सिंह, कनवर गरेवाल, लखा सिधाणा समेत दर्जना कलाकारां ने इस रोस प्रदर्शन च केंद्र सरकार विरुद्ध खड़े नज़र आए। उत्थे ही कलाकारां दा कहना है कि हुण समा आ चुका है कि सानू साडे हक लई खड़ना पवेगा अते असी गायक बादशाह हाँ, पहला असी किसानां दे पुत्र हाँ। उत्थे ही कलाकारां दा कहना है कि हुण समा आ चुका है कि सानू साडे हकां लई खड़ना पवेगा अते असी गायक बादशाह हाँ ते पहला किसानां दे पुत्र हाँ। हुण दिल्ली जाके भी डंका वजावांगे। उन्हां कहा कि यह धक्केशाही असी नहीं सहांगे, केंद्र सरकार नूं इन्ना मजबूर कर देवांगे कि उन्हां नूं अपना फैसला वापस लेना पवेगा। उत्थे ही गलबात दौरान हरजीत हरमन ने की कहा, आओ सुन लैने आ। पंजाबी कलाकारां ने रोस प्रदर्शन च खुल के लोगों का समर्थन किया ते हज़ारां की तादाद च युद्ध का साथ। उत्थे ही साढ़े सहयोगी भोपाल सिंह वल्लों इन्हां कलाकारां नाल गलबात की गई। आओ तुहानूं सुना दिंदे हां तरसेम जसर का की कहना है इन्हां बिलां ते। लगता नहीं ज़्यादा देर होगी, कलाकारों गायकों को पहला ही जागना चाहिए सी इन्हां जबरदस्तियों के इन्हां दे जिहड़े काम कर रहे हैं। पहला कदों जी? कई इस तो पहला भी कई ऐसिया वधीकियां हुई ने, बेअदबी कांड होए ने, गुरुआं दीआं बेअदबियां हुई ने, होर भी कई ऐसे जिहड़े मुद्दे ने सामने आए ने। ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਕਲਾਕਾਰ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਬੇਅਦਬੀ ਆ, ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ 'ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬੋਲਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੇ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਬੋਲੇ ਹਾਂ। ਕੋਈ ਵੀ ਮੁੱਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਹਰੇਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਬੋਲੇ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗਾਇਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਵਿਊ ਬਦਲਣਾ ਪਏਗਾ ਕਾਹਦੇ ਬਾਰੇ? ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਗਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਨੌਜਵਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਐਸੇ ਗਾਇਕ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਣਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਹੀ ਸੇਧ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਸਮਾਜ। ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਗਾਣਿਆਂ ਤੋਂ ਸੇਧ ਲੈਣੀ ਕਿਉਂ ਆ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਿਸਟਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਹੀਰੋ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜੋ ਨੱਚਦੇ ਸਟੇਜਾਂ 'ਤੇ, ਹੀਰੋ ਉਹ ਨੇ ਜੋ ਯਾਰ ਰਹੇ ਤੇਗਾਂ 'ਤੇ, ਹੈ ਨਾ। ਆਪਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹੋ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਛਾਣੋ ਅਸੀਂ ਹੈ ਕੀ ਹਾਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਬੇਬੇ ਬਾਪੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖੋ। ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਭੇਜਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਉਂਦੇ? ਉਹ ਕਾਲਜ ਭੇਜਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਉਂਦੇ? ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚਾਅ ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਅਫਸਰ ਬਣੇ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ? ਆਪਾਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰੀਏ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਕੰਗਣਾ ਰਣੌਤ ਵੀ ਕਲਾਕਾਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਚੱਲੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਬਾਵੇ ਨੇ ਫਿਰ ਰੀਟਵੀਟ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਬਾਵੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਉਹ ਕੀ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਜੋ ਬਾਵੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸੇਮ ਗੱਲ ਆ, ਸਾਡੀ ਜੇ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਰਲਦੀ ਆ ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਜਗਾ ਪਾਓਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਾਂ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਿੱਲੀ ਨੇ ਤਾਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ? ਮਹਾਰਾਜ, ਜਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੀਡੀਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਗਾਉਂਦੇ? ਅਸੀਂ ਜਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਵਿਖਾ। ਬਸ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਜਗਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਜਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਇਕੱਠੇ ਜਗਾਵਾਂਗੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਜਗਾਵਾਂਗੇ, ਜਿੰਨੇ ਜੋਗੇ ਹੈਗੀਆਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਰਸੇਮ ਜੱਸਰ ਦੀ ਕੀ ਰਣਨੀਤੀ ਰਹਿ ਗਈ? ਦੇਖੋ, ਰਣਨੀਤੀ ਨਾਲ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇ, ਜੱਟ ਦਾ ਪੋਤਾ, ਜੱਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਵੀ ਥੱਲੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰਨਗੇ, ਅਸੀਂ ਬਈ ਨਾਲ ਤੁਰਾਂਗੇ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦੌਰਾਨ ਹਰਜੀਤ ਹਰਮਨ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਆਓ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਸੀ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਅਦਾਕਾਰ ਰਵਨੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਆਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅੱਜ ਮਾਝੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ। ਬੜਾ ਬੜਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਕਟ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਮਾਝੇ ਨੇ ਚੱਲੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੋ ਸੰਘਰਸ਼ ਚਾਲੂ ਹੋਏ ਨੇ, ਮਾਝੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਸੋ ਅਕਸਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਹਾਸੇ ਠੱਠੇ ਪੈਂਦੇ ਇਹ ਵੇਖਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਮੁੱਦਾ ਗੰਭੀਰ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਹਾਂ। ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਪੁੱਤ ਬਣ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਤੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਭਾਈ, ਅਗਲੀ ਰਣਨੀਤੀ ਕੀ ਹੋਵੇਗੀ? ਅਗਲੀ ਰਣਨੀਤੀ ਜਿਵੇਂ ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਸਾਨੂੰ ਕਮਾਂਡ ਦੇਣਗੇ, ਮੈਂ ਤੇ ਇਹਦੇ ਛੋਟਾ ਜੀ ਭਜਨ ਮਾਨ ਬਾਈ ਹੋਰੀ ਨੇ, ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਬਾਈ ਹੋਰੀ ਨੇ, ਜਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਣਗੇ ਉੱਧਰ ਉੱਧਰ ਨਾਲ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਅੱਜ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਕੱਠ ਕੀਤਾ ਆ, ਨੌਜਵਾਨ ਲੋਕ ਦੀ ਸਿਹਤ ਕੀ ਆ? ਨੌਜਵਾਨ ਨੌਜਵਾਨ ਜਾਗਰੂਕ ਹੈ, ਨੌਜਵਾਨ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਨੌਜਵਾਨ ਸਿਆਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿਹਤ ਦੇਵਾਂ, ਅਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਲੈਣੇ ਨੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹਾਂ, ਸੰਘਰਸ਼ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਮੰਗਦਾ, ਅਸੀਂ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਦਿੱਲੀ ਵੀ ਜਾਓਗੇ? ਜੇ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਪੱਕਾ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਿੱਥੇ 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 ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਉੱਥੋਂ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਟਿਕਟੌਕ ਸਟਾਰ ਗੁਰੀ ਸਿੰਘ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ।
देखो जी ये जी तुम राष्ट्रपति की गल करते हो, मैं पहला भी काफ़ी सारे पत्रकारों को दस कह रहा, राष्ट्रपति साडे देश का वो अहुदा आ जिहड़ा सिर्फ नाम का ही अहुदा है। राष्ट्र जिन्हें भी साडे देश के राष्ट्रपति होए आ कोई इक्का दूका होगा जिन्होंने अपनी जैनुअली तौर पर अपनी पावर नूं इस्तेमाल किया होगा, नहीं तो जो भी प्राइम मिनिस्टर करते हैं वो राष्ट्रपति नूं सहमत होना ही पैंदा। ये तो जो लोग सभा तो राज्यसभा के पास हो गया ही उत्तों श्योर ही कि राष्ट्रपति ने साइन करने करने, जे राष्ट्रपति इतने अपनी गट्स अपनी पावर विखाते तो शायद वो साइन ना करते भी नहीं मैनू इतने इतराज़ आ मैं साइन नहीं कर सकता, पर उन्होंने चुप चुपीते चाह पी के तो साइन करते। पंजाब दे विच पिछले इन्ने दिनों तो प्रदर्शन किए जा रहे हैं लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के सिर उत्ते कोई हज तक क्यों नहीं सरकी? नहीं सेक लग रहा है जी हौली हौली। वेखो गुजराती बंदा पंजाबी की पैड यूज़ करेगा, पंजाबी दे विच ट्वीट करेगा, यह मतलब यह कि ना कि पंजाबियों को भरमाना चाहता है कि मैं तुहाडे नाल आ, मैं तुहाडे हक की गल कर रहा इस करके मैं पंजाबी यूज़ कर रहा, पर उन्होंने इस गल का पता नहीं कि सिर्फ पंजाबी की पैड यूज़ करने के नाल हल नहीं होने, ये स्ट्रोंग हल कोई कढ के देणगे तो फिर ये धरने हटणगे, नहीं तो कंटिन्यू चलते रहने। अज सारे सिंगर सड़कों के उत्ते आ गए ने जिहड़े वड्डे वड्डे खाड़े लाउंदे सी, अज उह सड़कां ते आ के प्रदर्शन कर रहे ने किसानां दे नाल। लोड़ है ना, लोड़ है उन्हां दी, क्योंकि उन्होंने पता आ कि जे असीं आ सिंगर हैं असी एक्टर हैं वो बाद हैं जो साडा पैशन है वो बाद पहला असी किसान हाँ किसान के पोते हैं, तो उन्होंने लगा देखो आप एक सिंगर का ना लैके चलते हैं रणजीत बावे ने पता कि मेरी वर्ल्ड के बहुत ज़्यादा फैन फॉलोइंग है, तो उन्होंने इन्ना पता है कि मैं किसी गल बारे समझावगा कि गलते नौजवानों को सद्दागा तो उन्हें मेरे को आ जाना है, तो उन्होंने किया बहुत वधिया उपराला किया। यूथ सरदार भगत सिंह का जन्म दिहाड़ा अज के दिन जिमें भाई गुरविंदर बराड़ ने बड़ा सोहना बोलिया 24 साल की यार कि उम्र होंगी है ना, आप सारे आ जोड़े नवे मुंडे सारे 22, 23, 24 साल 24 साल चो कर गुजर गए जोड़ा कुछ सूँ नहीं पता, अच नैशनल मीडिया से खबर आती है भी के एल राहुल किमें आउट करेगी फलाने टीम है ना, इतने साढ़े ढिड का मसला सुप्रावो जिम्मे बई ने दसिया भी नैशनल मीडिया बिक चुके पूरी तरह, सानू जागरूक होने की लड़ा तुसी भी फलाने के दो गीत सुन लिया कहता आस्ताद आह ए कुछ नहीं होंगे यार, सुचेत होने की लड़ा थोनू पता होने की लड़ा साढ़े हक की ने, थोड़े बजुर्ग अज तो पहला धरनिया लड़ते रहे ने जाते रहे ने, डांगा खा के दो दिन बाद पता लगता सी धरना चक्या गया, अज जो जवानी इस रूप के संघर्षा च पहुंचने लगी है तो यह संघर्ष लहर का रूप लै चुके ने, सो बड़ी खुशी की गल असी डेली धरनिया जाने बठिंडे शंभू बार्डर उत्ते गए, सो इन्नी तनाव दे विच यूथ दा आउणा ये वधिया संकेत ने साडी पंजाब दी होंद दे लई, क्योंकि ये साडी होंद दी लड़ाई है साडे सर्वाइवल दी लड़ाई है जिवें बार बार कहने आ, सो सारे नौजवानों नूं भी बेनती करदे आ भी अज अपने फोनां दे विच साडे वीडियो जां साडे फोटो ना लैके जायो, अज अपने घरां दे विच इक सोच लैके जायो, वो सोच जिहड़ी तुहानूं सौण ना देवे जिहड़ी तुहानूं कल नूं परसों नूं सौण ना देवे, तुहानूं आप अंदरों होवे यार अज कित्थे धरना जां अज कित्थे साडे लीडर साडे हक्कां लई आवाज़ चक रहे ने असीं उहनां नाल जाके खड़ीए। सियासी लीडरां की मैं गल नहीं करता, जिहड़े भी तुहानूं वधिया लगदे ने जिहड़ा बंदा तुहानूं लगदा भी पंजाब दे हितां लई काम कर रहा उहनां नाल खड़न की लोड़ है, क्योंकि असीं बथेरा देख लिया हुण जाके जे तुसीं घरे इस तों बाद वीडियो गेम खेडण लग गए फिर तां कोई यार तंत वाली गल नहीं, साडे सारिआं दे आया दी अबावे बाई दे एडे एफर्ट करे दी, सो बेनती यही है इस माध्यम के उत्तों भी आप इस चीज़ को सीरीयस लईए यार, जे साडे बजुर्गों नाल मेरी एक दिन साडे बजुर्ग नाल गल होई वो कहिंदा यार जे जवानी पहला इस रूप के इन्हां लहरां का हिस्सा बनी होंगी तो शायद आह दिन ना आउंदे, जे तुसीं पहला आवाज़ा चक लैंदे तो शायद आह दिन ना आउंदे, आ हुण पिछे मीडिया वाले पुछ रहे ने भी प्रेजीडेंट ने साइन करते भी हुण की करोगे, प्रेजीडेंट उन्हां दी आ बीजेपी दी आ यार उन्हें साइन कर ही देने सीगे, पर थोनों सारयां नूं बेनती है भी थोड़े जे जागरूक हो डेली सोचा करो सुनिया करो चीज़ों वाचया करो भी कि चीज़ साढ़े हक च कि चीज़ साढ़े खिलाफ आ किहड़ियां साजिशां साडे खिलाफ हो रही ने। मैं जिहड़े इह तीन बिल किसान मारू बिल ने इन्हां बारे पहले ही उगो के साहब ने बहुत वधिया ढंग नाल तुहानूं दस्सिया एक्सप्लेनेशन दित्ती, सो बाकी किसान मारू बिल ने क्योंकि तुसीं देखे ही आ प्राइवेट स्कूल हुण खुल गए जिवें सरकारी स्कूलों का की हाल आ, वो हाल होना सारे सरकारी अदारियां दा, भावें खुली मंडी जदों आ जाणी आ तां सरकारी मंडियां दा भी यही हाल होना जां सरकारी सैक्टर दा यही हाल हो जाणा, सरकार ने पिछे हो जाणा, जिहड़े प्राइवेट नुमाइंदे ने जिहड़े उन्हां दी शैह दे उत्ते सानूं
खरीदना चाहते हैं सो उन्होंने अगे आ जाना बड़े बड़े फार्म बड़े बड़िया सैलो बन जाने ने अंबानी अडानिया के तुम टीफन चाके जाया करना दिहाड़िया कर पता लग्या करना थोड़ा उदो भी आ फलाने कल साहब आ तुरे जाते हैं टीफन नहीं है ना उत्तर दिहाड़ी कर सो आ हाल साढ़े हो जाने ने मेरी यही गुजारिश है सोनू सारे भरावान भी जागो यार जवानी के अंदर जदों चिणक बगावत की जागती है तो यह वाकई बहुत बड़ा रूप धारण करती है सो मोदी की आप सारे कानून ये होर बहुत सारिया सारिया चीज़ा सामने आ जाए ने क्योंकि जो किसी कौम को खत्म करना हो जबान खत्म कर दो खिता खत्म कर दो जी कौम आ हौली हौली मुनफी हो जाती है दुनिया के नक्शे तो सो पहला साड़ी जबान के उत्ते कितनी ताकत पाई गई और चलो साडे नौजवानों को बहुत फर्क नहीं पैंदा आप कह रहे यार असं अंग्रेजी बोलते हैं चंडीगढ़ सारे जाते हैं सैल्फिया सुल्फिया पाते हैं पर जो हम साडे खिते की गल आ चंगी गल आ भी थोड़े सारे के अंदर जागरूकता आई आ सो मेरे वालों तुम बधाई के पात्र पर लहर इदा नहीं ठंडिया होनी चाहिए भी अज असी सारे कलाकार आ गए कल भी तुम इसे रूप चाहना परसों भी इसे रूप चाहना जदों तक के फैसले वापस नहीं ले जाते इसे रूप च इसे कट्ठा के रूप के सारे ने शमूलीयत करनी आ सो दो चार नारे मैं लाऊंगा जिदे नाल तुहाडा भाई अनमोल कुआतरा तुहाडे नाल कोई शब्द नहीं सांझ पाउणगे भाई अनमोल कुआतरा बहुत बहुत धन्यवाद पहला तां वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह मैं ज्यादा समा नहीं खराब करना चाहता क्योंकि मैं इस क्षेत्र के नाल रिलेटिड नहीं है मेरा परिवार है जिहड़ा वो किसानी के नाल नहीं जुड़िया पर कितने ना कि पंजाब का खाके ही असीं वड्डे होए आ ते इक जिहड़ी पंजाब की सब तो मैनू जिहड़ी गल फील हुई है अज तक यह हुई है कि इतने हर बंदे नूं इह लगदा कि मेरे तो समझदार बंदा कोई दुनिया के है नहीं तो इतने हर बंदा अपने अपने विचारां दे नाल अपने आप नूं अगे ला के जिहड़े कहिंदा कि बस मेरी ही गल सुनो बाकी सारिआं दी ना सुनो तो मैं इत्थे इक गल जिहड़ी मेन नोटिस कर रहा पिछले पांच दिनों तो वह मैं कहना चाहना तो सारे वीर जिहड़े इत्थे स्टेज ते भी बैठे ने उन्होंने चरणों च भी बेनती है कि एक कट हुण अगले दिल्ली वल नूं करना चाहीदा सानूं पंजाब दे विच असी मीडिया दे राहीं दिल्ली तक खबरां जा रही पर उन्हां नूं हजे तक इन्ना सेक नहीं लग रहा तो मैनूं लगदा कि मैं अपनी कोई इत्थे तुहानूं विचारधारा दवां किसानी दे बारे जे ही तुसीं लखे बाई नूं या कनवर बाई नूं या दीप सिद्धू बाई नूं जिहड़े बहुत ज़्यादा इन्हां परिवारां दे जिन्हां दा पिछोकड़ ही सारा दादे पड़दादे अगों परिवार किसानी दे नाल जुड़े जिवें बावे वीर दे अंदर जो दर्द है या जिहड़े विचारधारा दे नाल ओह गल कर सकदे ने या जिहड़े तुकां ते ओह गल कर सकदे ने उस तुक ते असीं नहीं गल कर सकदे असीं सिर्फ उन्हां नूं फॉलो करना जाणदे हां असीं सिर्फ दीप सिद्धू बाई नूं सुणदे हां या कनवर बाई नूं सुणदे हां इन्हां दी गल्लां सुण के सानूं इह लगदा कि इह जो कह रहे ने सही असीं इन्हां दे मगर ना कि मैं माइक फड़ के नहीं मेरी गल ज़्यादा वधिया लगी मेरे ताड़ियां गल ते ज़्यादा वज्जण बाई दी गल ते घट वज्जण नहीं मैं सिर्फ इन्हां दा फॉलोअर हाँ मैं इत्थे फॉलोअर बन के आया तो जो इन्हां दा डिसीजन होया आने वाले टाइम के कि अनमोल इत्थे करना या यूथ नूं आ डिसीजन है साडी सारी टीम साडा सारा परिवार ते साडे शरीर दा इक इक खून दा कतरा बाई होणा दे नाल ते जिद्दां इह कहणगे जो इन्हां दा डिसीजन होएगा ओह असीं उन्हां नाल सहमत होवांगे ते बहुत बहुत धन्नवाद इत्थे सारे वीरां दा आने लई खासकर जिहड़े इत्थे वीर सेवा कर रहे ने सिंह दी शहीदी नूं उन्हां दी अपने देश लई दित्ती कुरबानी नूं कदे भी नहीं भुला सकदे उन्हां दी जो साडे देश नूं योगदान है उन्हों का कदे नहीं भुला सकते पर मेरे वीरो सानू हुण ऐदा नहीं कहना पैना कि आजा बाबा नानका फिर तो आजा बाबा जा आजा भगत सिंह दुबारा फिर तो यह लड़ाई लड़ सानू खुद भगत सिंह बनना पैना मेरे वीरो कल्ले गाउण वाले नहीं है मेरे वीर सारे असी भी किसानों के पुत्त साडे अंदर भी दर्द है गाउण वाले तो असी बाद च बने साडे घरदिआं ने असी नॉर्मल फैमिली चो हाँ मेडोकर फैमिली चो हाँ पांच सत्त किले वाले हाँ वो जमीन चो बापू होर ने कमाइया कर करके साडे गाने ते खर्च कर करके सानू मेहनत कराइया ने ता गाउण वाले बनिया गए पर साडे अंदर जो पंजाब लई साडी किसानी लई साडे खेतां लई दर्द है साडे बापू दादे मेरा मानसा इलाके दे विच पिंड पैंदा है उत्थे एडे टिब्बे सीगे मेरे दादे होरों नूं मेरे डैडी होरों तो देखना मसा पद्धर होए ने किमें छड़ दी उन्होंने किमें मरण दे दी है दूजियां नूं जदों ना ये पार्टियां जिन्हां दी आपां गल करदे आं जिन्हां नूं ये आर्डिनेंस दी आपां सारी गल करदे आं जदों ये थर्ड पार्टियां अपने आउणगियां हुण तां खेत जाके कदे कदे वेले होई जा चलो खेती नहीं करदे उत्थे जाके कदे फोटो ही खिच लैंदा खेत जाके बेर बूर तोड़ लईदे आ
पर उन्होंने मेरे वीर थोड़ी जमीन के उत्ते थोनू बटर के उत्ते पैर नहीं धरन देना। पहला सोनू लख रुपया देना उन्होंने, थोड़े ना एग्रीमेंट हो जाना जी 15 साल का, किले वागर लख रुपया दे देना। फिर मुड़ के की होना, 2 साल बाद उन्होंने कहना जी सानू तो घाटा पै गया, असी तो जी 20,000 दे सकते। हूँ फिर तुम की कहोगे भी असी परचा करा देने जी एस एच ओ साहब को जाऊंगे। हूँ एस एच ओ साहब वो दिल्ली वाले वो बड़े बंदे किन्ने बुलाएंगे उत्थे थोड़े साडे तो बाई जी मोटी हो, बाकी सारा यूथ असी कट्ठे होवे, सारिया किसान जथेबंदियां प्रॉपर असी नाल कट्ठे बैठांगे, जिथे जिथे साडा जिथे जिथे सानू बिठाया जाऊगा। पर एक थां ते कट्ठे होने की लोड़ है, फिर असी वो जालमां दे विरुद्ध जिहड़ी अत आपां चकांगे, जिहड़ी उन्होंने चकी है उन्हूं फिर मारांगे आपां। एक ने गाणा अज ही अज भगत सिंह जी दे उत्ते रिलीज़ किया, वह सुनाऊंगा। जिथे जिथे गल वधिया लगी, जिहदे जिहदे रोंगटे खड़े होए तां ताड़ी जरूर मार दिओ, तां इनकलाब जिंदाबाद दा नारा ला दिओ। हो ताती दा पिस्तौल बना लो, मोटे कही दी रफल टका लो, आ जो जागो नौजवानो, मुड़कियां दी थोनू सौं किसानो। ओ तेरे वांगू न्यौंदा पाईए ज्यादा भगत सिंह, अज आप भगत सिंह बनिए ना आखिए आ जा भगत सिंह। ओ जिथे बाबे ओ जिथे नानक दा हल चलिया, किने जमीना छड दिए बलिया, वो जिथे नानक दा हल चलिया, किने जमीना छड दिए बलिया, वो टिब्बे ढाल के कुब्बे हो गए, बिच जवानी बुढ़े हो गए, वो कहे मत खेतां दा हुंदा है जट राजा वे किने वेख लिए लठ दियां पगां सीना दे विच वाल ले अगां, ओ किने वेख लिए लठ दियां पगां सीना दे विच वाल ले अगां, अन्न दाते लई खड़न दा वेला, ओ हक्कां दे लई लड़न दा वेला, ओ तौण तोड़ तू खेतां नाल मला जा भगत सिंह, अज आप भगत सिंह बनिए ना आखिए आ जा भगत सिंह। भाई जी सब है सारे आप कट्ठे हुई है। बस यही नारा आप सारे कट्ठे हुई है, सारे कट्ठे होके सारे जथेबंदियां सारे कलाकार भाई अलग अलग चौंकर सारे छड़ दो। साडा मेरा वीर बाबा बहुत वधिया एफर्ट कर रहे हैं, क्योंकि इन लीडरी च कोई फायदा नहीं, कोई फायदा नहीं है, बहुत चंगे भाई प्रोग्राम लाउंदा है, ठीक है, कोई फायदे वाली गल नहीं हैगी, पर साडा अपना हक है, असी खुद किसानों के बेटे आगे, आप सारे किसानों के पुत्र आगे, आप सारे नौजवान इकट्ठे होइए, फिर ही आप जो लड़ाई है उन्होंने फिर ही आप निजट सकेंगे। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। सारे मैं सारे आ जाएंगे, साढ़े वे
बहुत सत्कारयोग हरभजन मान साहब, असि सारे इन्हों के पिछे पिछे ही हैं गायकी वाली लाइन के आप सब सिर झुकता बहुत बहुत आदर और सत्कार थोड़ा सारे का। बस यही है, पता सानू सारू है कि हो की रहा इतने किसी तो भी ये गल लुकी नहीं है कि जदों के असी जमे हैं जोड़े भावें आप भी साल खड़े है भावें तीह वाले खड़े है भावें चाली वाले भावें पंजा वाले तो भावें साढ़े बापू बैठे है लुकया इतने किसी तो कुछ नहीं सबनों पता है क्योंकि आप निके निके टुक जे सारे की जेब च है और यह धरना तड़के 7 बजे तो जो अख खुलती आम बंदे की तो रात को 11 बजे तक ये ऐसी खबर ही नहीं जी देंगे जी सानू सबनों पता है कि हो रहा है पर रौला बस उ है कि जो अग आपके घरें वड़ती है ना जो आपका छत्ते जो लगता कि आ मेरा है अजे तक टाइम लगू जो कि लगन लगू कि सारा पंजाब मेरा पिंड है मेरा घर है अजे लग रहा कि जो मेरा छत्ते है ना चार कमाल या कराल मरले च यही मेरा जिते वो अंदर अग वड़ती है उदा ही लगता कि भाई अग लग गई हम कुछ करिए सबू पता है कि बिल जो पास हो रहे हैं भाई लख अपनी स्पीच के बड़े सवाल छड़ गया सारे नौजवानों के लिए उन्होंने सवालों को अपने जहन च रखियो उन्होंने विचारियो जरूर क्या कह के की गया ये बहुत कुछ कह गया बहुत कुछ कह गया और रौला यह है सवाल इस गल का कि इस धरने चो उठ के जब घर जाओगे हथ ने तो थोड़े प्यो का घरे मावं साड़ियाँ भैन साड़ियाँ पूछ साढ़े नौजवानों कि गया तो बड़ा खुश सी की गल आ सर बड़ा उदास जहा लग रहा है एक अजीब तरह की सोच लग रही है तेरे अंदर तेरे चेहरे तो भी दिखती है फिर तो मनांगे कि इस मूवमेंट ने इस लहर ने अगे तक तुरना है नहीं तो हासे का तमाशा है और हमेशा ही साढ़े भागा च लिखे ही आया पंजाब के कि एक बार असं बहुत गर्मजोशी बड़िया बड़िया स्टेटमेंटा दें बड़िया बड़िया दलील दें क्या कर देंगे चक देंगे वो रही खुद की कसरत ही कर देंगे गीता चाह ठोक देंगे चक देंगे पर सवाल तो है बाबे क्योंकि इतू बाद कोरे कागज से सैन करा लो आज आप होके लै गए ना ऐसी बार मैं छंभू भी कहता सी थोड़े को ही रहना है बाबा जी का ठुल्लू वो जाए चलो उस तो बाद इतने होर रह नहीं कुछ जाना खेती तो बना तुसी पंजाब नूं किसे होर पासों देख के देखो दिंदा कुछ इतने सब कुछ इहदे नाल ही है जिन्हें साडे दुकानदार भरा है जिन्हें साडे आड़ती है जिन्हें साडे स्कूल है जिन्हें असीं आ सारे गवाईए बैठे किहड़े मूंह नाल खाने लावांगे जे बगाने पुत लै गए खो के जमीना उस तों बाद किहड़ा मातड़ा जिहड़ा 25 लाख लाऊगा उस बाद कौन कहूगा कि पा दे बरिया के खाते 4 लाख खाना लगाने हैं सानू भी शर्म आऊगी सारू खाने लगा फिर तो भरा बन के आ बेनती हुई है तुहाडे चरणां च सारे दे खास करते सारे नौजवानों के कि आप सारे सियाने बनीए तो सोचिए मित्रों आ गवाइए है ये समाज का शीशा कहते हैं इन्हों बिच ही मैं और इस वे ठोक के कहने कि भार सारे ला लो थोड़े सारे का भार मेरा थोड़ा है पर रौला है जे सियाने बन के चलोगे थोड़े ना है जितों तक जाओगे जावे उतों तक ये कह सुन दी गल नहीं है क्योंकि सानू भी हमें पता लगन लग गया कि इस तों बाद है नहीं है इतने कुछ किन्ने कराओगे आईलैट्स किन्ने के प्यो दादे को पिया 12-12 लाख 20 भर सारे को है नहीं ना इस करके इतने सियाने होना पैना है एजुकेशन लैनी पैनी है सानू साडे समाजिक फलसफे की साडी पॉलिटिक्स की साडे रिलीजन की साडे सोशल पॉइंट ऑफ व्यू तो जो जो भी इतने चल रहा है वो सारे को सानू पढ़ना समझना पैना है इस करके मेरे भरा सारे असं बहुत आदर सत्कार करते हैं तुहाडा सारिआं दा रब तुहानू तरक्कियां देवे तुहाडीआं सेहतां तंदुरुस्त रखे अपनी अपनी कबीरदारी च तुसीं बहुत अगे जाओ साडी सभ लई अरदास है पर रौला है कि हुण जे पहुंच गए ना भरावो तो उस तों बाद फिर मौका अगला मिलना नहीं साडे कोल फिर पहुंचिए नहीं मेरे तो पहला बहुत सारे बुलारे बहुत वधिया वधिया गल्लां तुहानू समझा के भी गए ने दस के भी गए ने तो पंजाब दे दर्दियो किसान भरावो नौजवान वीरो आपां सारे पिंडां दे रहण वाले बंदे आ तुसीं आम ही देखा होना जदों दो भरा कितें लड़दे होण
ਤੇ ਤੀਜਾ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਲੜਾਉਂਦਾ ਤੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੇਖਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਹੀ ਸਬਕ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਈਏ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਮਾੜੇ ਮੋਟੇ ਜੇ ਕੋਈ ਗਿਲੇ ਸ਼ਿਕਵੇ ਹੈਗੇ ਆ ਆਪਣੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਖਤਮ ਕਰੀਏ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਈ ਲੱਖੇ ਹੋਣਾ ਨੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਇਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਹੀਆਂ ਵੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਜੰਗ ਜਿੱਤਣੀ ਉਹ ਇਕੱਲੇ ਹਥਿਆਰਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵਿਉਂਤਬੰਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਪਰ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਫੋਨ ਹਨ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚ ਜਾਣਿਓ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਮਾਂ ਸਾਲ ਜਾਂ ਡੇਢ ਸਾਲ ਹੱਦ ਦੋ ਸਾਲ ਥੋਤੋਂ ਇਹਦਾ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਚੱਕਿਆ ਜਾਣਾ ਨਾ ਇਹ ਫੋਨ ਰਹਿਣੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੇ ਹੁਣ ਨਾ ਆਪਾਂ ਸਮਾਂ ਸਾਂਭਿਆ ਤੇ ਸਮਾਂ ਹੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹੀ ਕੁਛ ਰਹਿ ਜਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਜਦੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੋ ਤਲਵਾਰਾਂ ਮੀਰੀ ਤੇ ਪੀਰੀ ਦੀਆਂ ਸ਼੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪਾਉਣੀਆਂ ਸੀ ਸਾਡਾ ਇਨਕਲਾਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਗੁਰ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਵੰਗਾਰ ਲਈ ਸੀ ਤੇ ਸਿਰ ਦੇ ਕੇ ਸਿਦਕ ਪਕਾਇਆ ਸੀ ਸਾਡਾ ਇਨਕਲਾਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਸਿਰ ਚਿੱਤਾ ਸੀ ਜਬਰ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜਨ ਲਈ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕੀ ਸੀ ਸਾਡਾ ਇਨਕਲਾਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਬੜਾ ਕੁਛ ਹੰਡਾਇਆ ਇਸ ਇਨਕਲਾਬ ਨੇ ਤੇਗਾਂ ਤਵੀਆਂ ਛਵੀਆਂ ਰੰਬੇ ਆਰੀਆਂ ਬੜਾ ਕੁਛ ਹੰਡਾਇਆ ਇਸ ਇਨਕਲਾਬ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਜਰਨੈਲ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲੇ ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਪਿੰਡਰਾਣਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇਹ ਗੁਲਾਮੀ ਨੂੰ ਗਲੋਂ ਲਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਵੀ ਅੱਜ ਲਾਉਣਾ ਅੱਜ ਲੜਨਾ ਕੱਲ ਲੜਨਾ ਕਿ ਪਰਸੋਂ ਲੜਨਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੇ ਆ ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਗੁਲਾਮੀ ਨੂੰ ਗਲੋਂ ਲਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਮਿੱਤਰੋ ਲੜਾਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਆ ਉਹ ਸਿਦਕ ਨਾਲ ਹੀ ਨਿਭਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉੱਥੇ ਸਮਰਪਣ ਹੋ ਕੇ ਸਿਰ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ ਆ ਸਿਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਨਹੀਂ ਲੜੇ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਇਹ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਗਵਾਂਢੀਆਂ ਦੇ ਜੰਮੇ ਇਹਨਾਂ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਗੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੰਡਨ ਕਰੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਭੰਬਲ ਭੂਸੇ ਚ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਬਣੀਆਂ ਲੋਕ ਕਿਹੜਾ ਦੱਸੋ ਸਮਰਪਣ ਨਹੀਂ ਆ ਇੱਥੇ ਆ ਧੁੱਪ ਚ ਖੜੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਤੋਂ ਸਿਰ ਮੰਗ ਲਓ ਵਿਗਾੜਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਚਿਣਗ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਉਹ ਚਿਣਗ ਹਜੇ ਵੀ ਹੈਗੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ ਭਾਈ ਦੋ ਕੁ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲਈਏ ਗੱਲਾਂ ਇਹ ਆ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਵੀ ਸਭ ਕੁਛ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਨੂੰ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਬਾਹਲੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਇੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਪੱਲੇ ਬੰਨ ਲਓ ਸ਼ੰਭੂ ਧਰਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਪੰਜ ਸੱਤ ਸਾਲ ਦਾ ਜਵਾਕ ਸੀ ਇੱਕ ਪੱਤਰਕਾਰ ਵੀਰ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਭਾਈ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਇੱਥੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੋਦੀ ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਖਾਂਦਾ ਬਸ ਐਡੀ ਗੱਲ ਹੀ ਆ ਮੋਦੀ ਸਾਡੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਖਾਂਦਾ ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਪਤਾ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਬੜੇ ਚੱਕਰਾਂ ਚ ਪੈਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਪਾ ਦਿਓ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਓ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਹੋਂਦ ਦੀ ਲੜਾਈ ਆ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਆ ਜ਼ਮੀਨ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਮਿੱਟੀ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਜੁੜਿਆ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਹੋਂਦ ਸਾਡੀ ਮਿੱਟੀ ਖੁਰਦੀ ਆ ਨਾ ਸਭ ਕੁਛ ਖੁਰ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੜਾਈ ਸਾਡੀ ਹੋਂਦ ਦੀ ਆ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕੱਢੀ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਦੀ ਆ ਇਹ ਆਰਥਿਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਜੇ ਸਮਝੀਏ ਵੀ ਇਹ ਪੂੰਜੀਵਾਦ ਆ ਤਰਤ ਦੁਆਬੇ ਮਾਲ ਵੇ ਮਾਝੇ ਦੀ ਓਏ ਅੱਜ ਲੋੜ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਤੇ ਵੀਰ ਸਰਾਬੇ ਦੀ ਅੱਜ ਲੋੜ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਤੇ ਵੀਰ ਸਰਾਬੇ ਦੀ
बेरोजगारी की अग बिच जवानी सड़ चली वे बेच जमीना और रोटी लपन जहाजे चढ़ चली बई हट घेर लई बाबर ने फिर नानक बाबे दी ओए अज लोड़ देश नू भगत सिंह ते वीर सराबे दी अज लोड़ देश नू भगत सिंह ते वीर सराबे दी मंगला जेड़ा करता है विश्वास भगत सिंह दा हर उस गबरू दे दिल अंदर वास भगत सिंह दा क्योंकि असली गल ए है वो भगत सिंह उस सराबे उन्होंने नहीं होना दोबारा जेड़ा यकीन करता है भगत सिंह ही है भगत सिंह तुसी हो क्योंकि भगत सिंह किसे बंदे दा नाम नहीं भगत सिंह एक सोच दा नाम है एक विचारां दा नाम है कि मंगला जेड़ा करता है विश्वास भगत सिंह दा हर उस गबरू दे दिल अंदर वास भगत सिंह दा बहुता देर न चलू सियासत जुल्म ते दाबे दी ओए अज लोड़ देश नू भगत सिंह ते वीर सराबे दी बई अज लोड़ देश नू भगत सिंह ते वीर सराबे दी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह अज असीं शहीद भगत सिंह होरां दा बहुत धन्नवाद तुहाडा सारिआं दा तुसीं इन्नी देर दे इत्थे धुप्पे खड़े हो पर एक बार ये जिन्नियां भी लहरां अज तक उठियां माझे दे भावें हुण लेट उठन लगियां पर जदों उठी आ तां माझे वालिआं ने इहदीआं धक्कियां लवा दित्तियां सो एक बारी सारे अपने पिंड पिंड घर घर जाके इस बारे दसो बहुत जीआं नूं बहि जाओ मेरे वीरां जी बहि जाओ अरे अपने को बहुत सारे भरा पए आ सो मैं बहुत सत्कारित साडे वड्डे भाई साडी जिहड़ी कलाकारां दी यूनियन आ उहदे असीं कह सकदे आ कि साडे सारिआं दे सिरमौर साडे सारिआं दे वड्डे सत्कारित हरभजन मान बाई जी मैं चाहूंगा कि बाई जी अपने विचार कुछ पेश करो बहुत वड्डा इम्तिहान चल दुनिया कोरोने तो थर थर कंब रही है साडे ते साडे माणयोग प्रधानमंत्री मोदी साहब ने साडे वेले आ सुटिया माणयोग नहीं हैगा साडे लई जिहड़ा आउंदा उहदा सन्मान करना मैं गलत गल स्टेज तो कदे करदा नहीं मैं 80-90 दे विच एला हाय ठीक है मोदी सरकार मुर्दाबाद है जिंदाबाद करो मुर्दाबाद 80-90 दे विच बहुत हजारां दी तादाद दे विच पंजाबियां दे घर वेड़े सुन्ने हो गए जनरेशन साडी पीढ़ी खत्म हो गई ते जिन्हां ने खत्म कीती उन्हां ने साडे ते 20-20 साल राज कीता 20-20 साल साडे ते राज कीता जे हुण ओह सोचदे आ कि सानूं फिर अग दी मूंह पाउणगे साडी इह नौजवान पीढ़ी नूं बर्बाद करनगे तां भुल जाओ पंजाबी हुण ओह पंजाबी नहीं सब समझदे आ सब दे हत्थां दे विच फोन आ तुहाडे किरदारां नूं इह समझदे आ इसे करके सारिया पार्टियां दे लीडर अज बौणे हो गए अज इन्ने निग हो गए क्योंकि तुसीं उहनां दे किरदार पढ़ ले जा एक बार असीं परसों गए धरने च नाभे छोटा वीर बाबा तरसेम जसण बिले होरी हरमन होरी सारे गए साडे सत्कारयोग माणयोग मेरा भरा कंवर गरेवाल होरी लखा सदाणा जी दीप सिद्धू ये सारे शंभू बोर्ड उत्ते बहुत वड्डा इहनां ने इकट्ठ कीता पंजाब दे इतिहास दे विच इह वी शायद पहली वार आ कि पंजाबियां दी इक सांझी लहर खड़ी होई क्योंकि जमीना दे नाल जे किसानी मरू
जमीन बर्बाद हो गई, साडे आड़तियां भी मर रही, साडे मजदूर भी मर रहे। सो साडी इह कल्लियां दी लड़ाई नहीं, इह पंजाब दी लड़ाई है। मैं इह पंजाब दी मिट्टी का खाता, जिन्ने कलाकार बैठे जा बोल के गए ने चले गए, जे साडे इह महल गुच्चियां दे बूट एप्पल दियां घड़ियां बनिया, एडे एडे महल असी खड़े कर ले, क्योंकि असी तुहाडियां विआह शादियां दे विच खाड़े लाए, तुसी साडियां जेबां नोटां नाल भरतियां, ते अज जद तुहाडी जिंदगी मौत का सवाल आ, ते थोड़े पुत बन के भरा बन के असी आवांगे जी।